तो दोस्तों क्या आपके साथ प्रॉब्लम आ रही है, आपके फ़ोन में वीडियो तो चल रही है बट आपको साउंड सुनाई नहीं दे रहा है, ठीक है। आपको साउंड सुनाई नहीं दे रहा है, प्रॉब्लम आ रही है। आप YouTube देख रहे हैं, व्हाट्सअप देख रहे हैं, वीडियोस वगैरह चलती हैं बट आपको आवाज़ ही नहीं आती है। तो ऐसे में क्या करेंगे, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना है, जो आपका साउंड होता है उसको फुल कर लेना है, ठीक है। यहाँ से आप देखते हैं, वॉल्यूम बटन दबाएंगे, अपने साउंड को फुल कर लेंगे। साउंड फुल करने के बाद आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। और यहाँ पर साउंड में ही आपको 3 डॉट देखने को मिल जाते हैं, इस पर क्लिक कर लेना है। यहाँ से आपके सारे साउंड निकल कर आ जाएंगे। यहाँ से अपना फुल कर लीजिएगा साउंड्स को, ठीक है। देन उसके बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना है। अब बैक आने के बाद आपको क्या करना होगा, म्यूट मोड और जो है ब्लूटूथ मोड को बंद कर देना है। ये ब्लूटूथ है, ये ऑन होगा तो इसको बंद करना है। और देन आपको सेटिंग में आना है, डायरेक्टली सेटिंग में आइए। सेटिंग में आने के बाद आपको एक सेटिंग यहाँ पर लिखना है, डू नॉट डिस्टर्ब, ठीक है। ये है, ये आपका ऑन है, इसको बंद करिए। इसको भी बंद कर लेंगे, ब्लूटूथ को भी बंद कर लेंगे। आपके मोबाइल में जो साइलेंट मोड होता है ये कुछ इस तरीके से साइलेंट मोड, इसको भी आपको बंद कर लेना है, ठीक है गाइस। तो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, साउंड प्रॉब्लम। आपकी वीडियोज़ में आपको साउंड सुनाई देने लग जाएगा। देन उसके बाद आप क्या करेंगे, अगर आपको यूट्यूब पर आवाज़ नहीं आ रही है तो आप क्या करिए, इंस्टाग्राम ओपन कर लीजिए या फिर अदर एप्लीकेशन कोई फेसबुक वगैरह जो है ओपन करके देख लीजिए। उसके अंदर आपको आवाज़ आने लग जाएगी। फेसबुक के अंदर वीडियोस वगैरह चलाइए तो उसमें अब आपको आवाज़ आने लग जाएगी। तो ये काम आप कर सकते हैं। देन अगर आपको फिर भी प्रॉब्लम आती है, आपके जो ईयरफोन होती है उसको अपने मोबाइल से कनेक्ट करिए। ईयरफोन को कनेक्ट करके फिर से निकालिए, 2-3 बार ऐसे निकालिए, आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। आपको फिर आवाज़ आने लग जाएगी साउंड की बाहर। अगर फिर भी प्रॉब्लम आती है, अपने मोबाइल को पावर बटन दबाएं, रिबूट करें और उससे पहले अपने मोबाइल को जो है आप सेफ मोड में लगाइएगा, ठीक है। अपने मोबाइल को एक बार सेफ मोड में लगाएंगे, सेफ मोड देख लीजिए कुछ इस तरीके से, आपको पता भी होगा। आपके मोबाइल में नीचे सेफ मोड लिखा आ जाता है कोने में। अब ये सेफ मोड कैसे लगाते हैं उसके लिए वीडियो मैंने बना रखी है, या फिर आप यूट्यूब पर जाकर देख सकते हैं कि अपने मोबाइल को सेफ मोड पर कैसे लगाएं। सेफ मोड लगाने से हो गया, अगर कोई एप्लीकेशन प्रॉब्लम कर रही है तो उसका पता चल जाएगा। सिर्फ सेफ मोड लगाने से आपके मोबाइल की ही एप्लीकेशन वर्क करती हैं, जो आपने डाउनलोड की हैं थर्ड पार्टी एप्लीकेशन वो वर्क नहीं करती हैं, तो उनको डिलीट कर दीजिएगा। अगर सेफ मोड में लगाने के बाद चल जाता है तो आपको वॉल्यूम आ जाती है मीडिया की। तो बस ये आपको बताना था। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।